बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इजी होममेड चैनल में आपको खुशामदीद। आज मैं आपको खुश्क खांसी का एक ऐसा नुस्खा बताऊंगी जिसे आप घर में आसानी से तैयार कर सकते हैं। खांसी किसी एलर्जी या सर्दियों के शुरू में या ठंडा पानी या कोल्ड ड्रिंक पीने से या तुर्श चीज़ खाने से या किसी इन्फेक्शन की वजह से हो सकती है। अगर खांसी खुश्क हो तो इस नुस्खे को घर में ज़रूर ट्राई करें। ये बिल्कुल आसान है। इसके लिए आपको चाहिए सिर्फ बादाम की 8-10 गिरियाँ जो आपको बाज़ार में आसानी से मिल जाएंगी। आपको सिर्फ ये करना है, रात को सोने से पहले इनको तवे पर गर्म करना है और अच्छी तरह गर्म कर लें। फिर इनको निम गर्म हालत में खा लें। अच्छी तरह चबा चबा कर खाएं। इसके बाद आपने कोई चीज़ नहीं खानी और ना ही पानी पीना है। थोड़ी ही देर बाद इंशाल्लाह आपको आराम आ जाएगा। इसको आप दिन के वक्त किसी भी वक्त खा सकते हैं। खाने के बाद कोई चीज़ नहीं खानी और ना ही पानी पीना है। ये नुस्खा मेरा आजमूदा है। आप इसको घर में ज़रूर ट्राई करें। आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो मिल सके। शुक्रिया। आपका हर दिन अच्छा गुजरे। अल्लाह हाफिज़।